Hello student, myself Shahina Rashid. I welcome you all to our Caliber family, where you will get physics, chemistry, maths, bio, along with all the languages, absolutely everything in one roof. So children, as you know, because of coronavirus, everything, the life has been stopped. So children, not to worry. For the student, I suggest ki you continue with your studies and try to continue with your hard work. Jo bhi hoga, result bhi aa jayega, sab kuch hoga, but पढ़ाई करना मत रोकिए. जो 10th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट है, प्लीज़ स्टार्ट योर स्टडीज़ फॉर द क्लास 11. एंड जो 9th है, बच्चे 10th स्टैंडर्ड की स्टडी स्टार्ट कर ले. सो फॉर टुडे चिल्ड्रन, आवर सब्जेक्ट इज बायोलॉजी. सो लेट अस स्टार्ट विद द बायोलॉजी चैप्टर नंबर 2, लाइफ प्रोसेस. All right children, so let us begin with the chapter life process. So as the name suggests, life process. As you people know, our whole ecosystem is comprises of biotic and abiotic factor. Biotic is all living organism and abiotic is all non-living organism. So children, jo living organism hote hai, for their survival, they do certain kind of process and this is called as life process. So if I relate you the definition of life process, the basic function performed by the living organism for the sustenance of the life on the earth is called as life process. So children, yahi jo basic function hai, wo kya hai? Jo process hai, hamari life aage nikalne, that different types of process are, as you people know, living organism, they move, they respirate, they reproduce, they respond to the stimulus, they excrete. So these are the certain process children. With this process, we sustain our life on the earth and eventually we die. So these are certain various process. These are called as the characteristics of living organism. So children, for performing this kind of process, we need energy. From where we will get this energy? This energy children is obtained from the food. So food is the fuel to run the life. Jaise fuel, petrol, diesel hum dalte, gaadi chalti hai. Similarly, food is the fuel. With the help of this food, we run our life. So from where this food derived? The food is derived from the various nutrient children. What are these various nutrients? As you people know, the different types of nutrients are protein, calcium, carbohydrate, fats, vitamins, minerals, etc. So these are the nutrients children. From this, we get the nourishment, we get the energy for the sustenance of the life. सो चिल्ड्रेन, अब ये जो न्यूट्रिएंट्स है वो भी फर्दर क्लासिफाइड करता है तीन कैटेगरी में. सो दिस पार्ट इज ऑल्सो वेरी मच इंपॉर्टेंट. बच्चे बहुत इग्नोर कर देते हैं बट एमसीक्यूज काइंड ऑफ क्वेश्चंस कम्स फ्रॉम दिस पार्ट. सो चिल्ड्रेन, पूरा का पूरा जो न्यूट्रिएंट कैटेगरी है, इट इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट. द फर्स्ट वन इज एनर्जी गिविंग फूड, द सेकेंड वन इज बॉडी बिल्डिंग फूड एंड द थर्ड वन इज प्रोटेक्टिव फूड. सो वॉट इज एनर्जी गिविंग फूड? एनर्जी गिविंग फूड आर द फूड विच गिव्स यू इंस्टेंट एनर्जी. फॉर एग्जाम्पल, डेट्स जैसे, या ग्लूकोन डी आप पीते हो तो फटक से एनर्जी मिल जाती है, या ग्लूकोज चढ़ाते हो तो एनर्जी मिल जाती है. सो चिल्ड्रन, दिस आर इंस्टेंट एनर्जी. सो इन दिस चिल्ड्रन, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स आर द एनर्जी गिविंग फूड. फॉर एग्जाम्पल, पोटैटो, डेट, समथिंग विच इज स्वीट, शुगरी जो होता है थोड़ा सा, जैसे पोटैटो भी थोड़ा स्वीट होता है, चपाती या राइस थोड़ा सा स्वीटनेस आता है. सो दिस आर एनर्जी गिविंग फूड चिल्ड्रन. सिमिलरली देन वी हैव द बॉडी बिल्डिंग फूड. एज यू पीपल नो, जो बॉडी बिल्डर होते हैं वो क्या करते हैं? वो प्रोटीन शेक पीते हैं. वाई? बिकॉज दे हैव टू ब्लॉक बिल्ड देयर बॉडी. उनका जो मसल्स गेन होता है, दैट इज बिकॉज ऑफ द प्रोटीन दे हैव. तो बॉडी बिल्डिंग फूड वी गेन फ्रॉम द प्रोटीन. प्रोटीन किससे मिलता है? वी एट चिकन, वी एट पनीर, वी एट सोयाबीन. दिस आर सर्टेन इन्ग्रीडियंट इन विच वी कंटेन, इट कंटेन्स प्रोटीन. सो चिल्ड्रन, प्रोटीन का एक तो बॉडी बिल्डिंग है और सेकेंड है कि इट रिपेयर्स द वियर एंड टीयर ऑफ द टिश्यू. जो आपके सेल डैमेज हो जाते हैं, सो प्रोटीन हेल्प्स टू रिपेयर द टिश्यूज. एंड देन वी हैव द प्रोटेक्टिव फूड चिल्ड्रन. सो प्रोटेक्टिव फूड क्या है? प्रोटेक्टिव फूड्स आर विटामिन्स एंड मिनरल्स एज वी गेट दिस substances from the fruits and vegetables. तो fruits में children ऐसी चीज़ें होती है जिससे हमें it protect us from the various disease. खाना खाने के बाद में digestion सब होता है, तो जब different types of disease occur होता है तो it protect us at some extent disease से बचाने के लिए. So that is the reason we should have fruits and vegetables in our diet. So these are certain product and ingredient and nutrients which is available in the nature for the sustenance of the life that gives us energy and this is called as food. एंड देन चिल्ड्रेन, ये खाना तो समझ में आ गया कि इतने सारे अलग अलग खाने हैं, बट अगेन देर इज सर्टेन मोड ऑफ न्यूट्रिशन. खाना अंदर लेने का भी हर ऑर्गेनिज्म का तरीका अलग है.
जैसे इफ आई से मोड ऑफ न्यूट्रिशन, सो मोड ऑफ न्यूट्रिशन में इट कैन बी ऑटोट्रॉफिक और इट कैन बी हेटरोट्रॉफिक. व्हाट इज ऑटोट्रॉफ? ऑटो इज सेल्फ, ट्रॉफिक इज नरिशमेंट. ऑटो इज सेल्फ नरिशमेंट एंड इट इज डन बाय ऑल द ग्रीन प्लांट. ऑल द ग्रीन प्लांट दे कंटेन क्लोरोफिल इन देम एंड क्लोरोफिल हेल्प देम टू डू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. तो चिल्ड्रन जितनी भी ग्रीन प्लांट है वो फोटोसिंथेसिस करके दे डिराइव देयर ओन फूड एंड द एक्स्ट्रा फूड whatever the energy they need wo log wo le lete and extra energy is stored in their vegetative part that is root stems leaves yani jitni bhi extra cheeze bach jati hai wo kahan ja ke store hoti hai root stems aur leaves mein isliye jab hum patate khate to hame energy milti hai spinach khate palak khate patte mein energy hoti hai kyunki plant khana bana ke already usme store karta hai hum palak khaye hame taakat milti hai isi tarah children they store the energy similarly when I talk about heterotrophic kya hetero means other यानी इट डिपेंड्स ऑन अनदर. वी लिविंग ऑर्गेनिज्म एस्पेशली द ह्यूमन बीइंग वी आर हेटरोट्रॉप. वाई वी आर हेटरोट्रॉप? बिकॉज वी डिपेंड्स ऑन अनदर फॉर द सर्वाइवल. ऑल द ओमनिवोरस ऑल द कार्निवोरस दे ऑल डिपेंड ऑन और दे ऑल डिपेंड्स ऑन अनदर फॉर देयर सर्वाइवल. सो चिल्ड्रन अगर मैं हेटरोट्रॉपी को फर्दर क्लासीफाइड करना चाहूँ सो हेटरोट्रॉप इज फर्दर क्लासीफाइड इन टू थ्री कैटेगरीज सेप्रोफाइटिक पैरासाइटिक एंड होलजोइक न्यूट्रिशन. सो हेटरोट्रॉपिक तो अभी हमें सबको पता है कि डिपेंड्स ऑन अनदर पर उसमें भी कैटेगरीज आती है. जैसे अगर मैं सेप्रोफाइटिक की बात करूँ तो सेप्रोफाइट्स क्या है? सेप्रोफाइट्स आर द ऑर्गेनिज्म दे लीव ऑन डेड एंड डीकिंग है ना. जैसे कि क्रो है, वल्चर है, हाइना है, दे डिपेंड ऑन डेड एंड डीकिंग मैटर. कार्निवोरस होता है दे अटैक द प्रे. जो भी बचा कुचा होता है ऑन दैट पार्ट द स्केवेंजर्स डिपेंड. सो स्केवेंजर्स कैन बी ऑल्सो टर्म्ड एज सेप्रोफाइटिक राइट लाइक क्रो, वल्चर, हाइनाज एंड ऑल. देन वी हैव पैरासाइटिक. सो पैरासाइटिक चिल्ड्रन जो चिपक के रहता है अपने होस्ट के साथ. सपोज पैरासाइटिक इज द ऑर्गेनिज्म जो होस्ट होता है उसके ऊपर वो अटैक करता है और चिपक के रहता है एंड दे डिराइव द फूड फ्रॉम द होस्ट बट दे डज नॉट डू एनी काइंड ऑफ डैमेज टू द होस्ट. फॉर एग्जाम्पल चिल्ड्रन जैसे लीच होता है, लीच क्या करता है? बॉडी को सक करता है, ब्लड सक करता है पर इससे ऑर्गेनिज्म मरता नहीं है. देन वी हैव निट्स एंड लाइज ऑन मंकीज. मंकी के ऊपर जो जुए होती है या हम फीमेल्स में होती है, बच्चों में होती है, तो वो it survive on our head but it does not do any kind of damage to us. So this kind of organism are called as children parasitic organism. Then we have the holozoic nutrition. Holozoic nutrition's a kind of a nutrition in which from the name itself you can see holozoic. Whole is something which we gulp inside the whole product. Any complex structure we take inside and inside our body the whole complex structure breaking down into the simpler substances. तो इसी को हम लोग बोलते हैं होलजोइक. तो ये कौन करता है? ये अगेन ह्यूमन बींग करता है. हम चपाती पूरी खाते अखी एंड देन इट ब्रेक डाउन स्लोली स्लोली इन साइड अवर बॉडी विद द हेल्प ऑफ डाइजेस्टिव जूसेस प्रेजेंट इन अवर बॉडी राइट. तो इसी को हम लोग होलजोइक न्यूट्रिशन बोलते हैं कि होल अंदर लेना राइट. सो दिस आर द वेरियस हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन चिल्ड्रन. तो इस तरीके से ऑल द ऑर्गेनिज्म दे टेक इन साइड द फूड फॉर द सर्वाइवल. ये नहीं बोलना बिकॉज लाइफ प्रोसेस करना है, पहली चीज होती है फूड. खाना खाने के बाद बाकी सारे काम होंगे. सो चिल्ड्रन खाना खा लिया इन दिस आर द डिफरेंट मोड ऑटो एंड हेटरो. सो विद दिस वी डिराइव ऑल अवर एनर्जी. नाउ विद दिस एनर्जी और एक और चीज चिल्ड्रन आपको क्लियर करना है कि व्हाट आर द डिफरेंट अमाउंट ऑफ एनर्जी वी गेट फ्रॉम द कार्बोहाइड्रेट विच वी ईट और प्रोटीन और मिनरल. तो जब हम कार्बोहाइड्रेट खाते हैं ना चिल्ड्रन, सो कार्बोहाइड्रेट में 1 ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट कंटेन 4 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी. 1 ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट कंटेन 4 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी. सिमिलरली 1 ग्राम ऑफ प्रोटीन कंटेन 4 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी एंड 1 ग्राम ऑफ फैट कंटेन 9 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी. तो डिपेंडिंग अपॉन दिस वी गेट द एनर्जी फॉर द सर्वाइवल. सो चिल्ड्रन मूविंग टू द नेक्स्ट इज वंस वी गेट द एनर्जी फॉर अभी हम सब काम कर सकते क्योंकि हमने खाना खाया, वी गॉट द एनर्जी. नाउ लेट अस मूव कि एनर्जी मिलने के बाद फिर जो दूसरे प्रोसेस है वो क्या है. दूसरे प्रोसेस में सबसे पहले आ जाता है चिल्ड्रन रेस्पिरेशन. सो नाउ वी आर गोइंग टू मूव टू द नेक्स्ट स्टेप दैट इज रेस्पिरेशन. सो चिल्ड्रन व्हाट इज रेस्पिरेशन? सो इफ आई आस्क यू कि रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग में क्या फर्क है, सो कैन यू टेल व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रेस्पिरेशन एंड ब्रीदिंग? सो चिल्ड्रन अगर हम रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग को कंपेयर करें तो जहाँ तक बहुत सारे बच्चों को ये पता है कि ब्रीदिंग रेस्पिरेशन द सेम होता है, यानी कि टेकिंग इन ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड, बट ऐसा नहीं है चिल्ड्रन. व्हेन आई टॉक अबाउट ब्रीदिंग इट इज जस्ट अ फिजिकल प्रोसेस. टेकिंग इन ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड इज
ब्रीदिंग दैट इज फिजिकली प्रोसेस. जैसे हम छोटा बच्चा या डॉग आप बाहर देख सकते हो सोते हुए, वी कैन सी द चेस्ट मूविंग अप एंड डाउन. जब चेस्ट अप एंड डाउन मूव करता है तो फिजिकली हम वो देख सकते हैं, एंड दैट इज कॉल्ड इज ब्रीदिंग. तो ब्रीदिंग इज अ फिजिकल प्रोसेस जस्ट टू टेक इन ऑक्सीजन एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड. बट जब हम रेस्पिरेशन की बात करते हैं चिल्ड्रन, तो रेस्पिरेशन टोटली क्या है, केमिकल प्रोसेस है. क्यों केमिकल प्रोसेस है? सी व्हेन वी टेक इन ऑक्सीजन एंड देन वी गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड, पर ऑक्सीजन अंदर जाने के बाद बीच में बहुत सारे प्रोसेस होते हैं. यही प्रोसेस एक केमिकल प्रोसेस कहलाता है, जिसको हम लोग ऑक्सीडेशन बोलते हैं, एंड दिस इज कॉल्ड एज रेस्पिरेशन. सो चिल्ड्रन, आई रिपीट, ब्रीदिंग इज अ फिजिकल प्रोसेस दैट इज टेकिंग इन ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड. वेर एज वेन वी टॉक अबाउट रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन इज अ केमिकल प्रोसेस इन विच ऑक्सीजन इज ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड. तो रेस्पिरेशन में क्या होता है चिल्ड्रन, अगर कोई आपसे पूछे रेस्पिरेशन तो क्या बोलोगे? ऑक्सीडेशन ऑफ द ग्लूकोज इज कॉल्ड एज रेस्पिरेशन, विच इज अ केमिकल प्रोसेस. टेकिंग इन एंड आउट, इन एंड आउट, अंदर बाहर, दैट इज मूवमेंट ऑफ चेस्ट, इज कॉल्ड एज ब्रीदिंग. सो चिल्ड्रन, विल कंटिन्यू रेस्पिरेटरी सिस्टम इन अवर नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.